जी आप लोग जैसा कि जानते हैं स्कूल बेस असेसमेंट स्टार्ट हैं। आज हमारे स्कूल में प्रिपरेशन डे है पेपर की तैयारी का। तालीमी कैलेंडर के मुताबिक बच्चों का जो टॉपिक चल रहा था वो हमने बोर्ड पे डिस्प्ले कर दिया है। आज तलबा इसको रिवाइज़ करेंगे अपने पेपर पैटर्न के अकॉर्डिंग और पीएसटी मॉड्यूल 2 क्रिटिकल थिंकिंग की फीडबैक में हमने ये वीडियो आप तक पहुंचाई है। अब तलबा सबसे पहले बताएं बच्चों, ये बोर्ड पे ये जो मैंने लिखी हैं 4 लेटर्स, इनके नाम क्या हैं? नाम, पहला नाम क्या है? हाँ, आ, शाबाश, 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 शाबाश। आपने देखा है तलबा ने इसको अलिफ छोटिए बड़िए और वाव नहीं कहा, उन्होंने क्या कहा है? आ, ओ, ई, ए, क्योंकि उन्हें साउंड्स पढ़ाई गई हैं और उन्हें ये बात समझाई गई है कि आपने साउंड्स की हेल्प से ही अपने जोड़ तोड़ को मुकम्मल करना है। जी बेटे इसको पढ़ें, ये क्या बना हुआ है? शाबाश, अच्छा फिर दोबारा पढ़ें, क्या पढ़ें? आपने देखा तलबा ने इसे लाम मीम नून वाव हा हमजा नहीं कहा, उनका साउंड्स के साथ उन्होंने पढ़ा है और साउंड से ही बच्चा जोड़ तोड़ सीखता है। अब बेटे ये बताएं कि ये क्या लिखा हुआ है? ये यहाँ से ढूंढें आप वो लेटर्स जो आपने अभी पढ़े हैं। इस लाइन में कौन से लेटर्स हैं जो आपने अभी पढ़े हैं? हाँ, इसको किसी साउंड क्या है? नीचे वाली साउंड क्या है? नीचे वाली साउंड क्या है? नीचे वाली साउंड क्या है? अब इनकी आधी शक्ल के साथ आ साउंड लिखी है। आधी शक्ल के साथ क्या साउंड लिखी है? आ, मा आ, ना आ, वा आ, हा आ। अब बताएं इनमें से कौन सा हरफ ऐसा है जो पूरी शक्ल वाला है और उसके साथ आ लिखा है, उसकी आधी शक्ल नहीं बनी? वेल डन, क्लैपिंग। इसमें से कौन सा ऐसा लेटर है जो अपनी सही साउंड के साथ शुरू नहीं हुआ? क्लैपिंग करें भी। और ये किस साउंड से शुरू हुआ है? चा चा चाय से। और शब्द चा और आ, चा, हा आ हा, मीम और आ मा, नून आ ना। देखिए अब आपकी टीचर की शक्ल आपको नजर आ रही है ना? अगर मैं यूज नकाब कर लूँ तो मेरी आधी शक्ल नजर आ रही है? पूरी आधी शक्ल के साथ आपने ये साउंड जो हैं वो अटैच करनी है। और अगर माँ के साथ आ अटैच करेंगे माँ, ओ अटैच करेंगे मो, ई अटैच करेंगे मी, ए अटैच करेंगे में। ठीक है, इस तरह आपने ये साउंड अटैच करनी है। और छुट्टियों का जो काम है दिसंबर की छुट्टियों का, ये पेज उसके अंदर इन्वॉल्व होंगे छुट्टियों के काम में। ठीक है, आपने ये तैयारी करनी है, पेपर में ये सवाल आएंगे। दिसंबर टेस्ट के तालीमी कैलेंडर के मुताबिक आज का टॉपिक यही था और आपने पेपर पैटर्न से उसकी तैयारी कर ली है। अपनी अपनी बुक्स खोलें और इसको रिवाइज करें और इनके लिए क्लैपिंग कर दें नाया के लिए और नईमा के लिए।